बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, क्लास 8 सब्जेक्ट साइंस, लेक्चर नंबर 30। टुडे आवर टॉपिक आर फर्स्ट एक्सोथर्मिक एंड एंडोथर्मिक रिएक्शंस, सेकंड केमिकल इक्वेशंस एंड नंबर थर्ड एडिटिंग स्टेट सिंबल टू अ केमिकल इक्वेशन। अज जो असर टॉपिक आन हुआ केमिकल कल अस पढ़िया, लास्ट टॉपिक में अस लेक्चर पढ़िया टाइप्स ऑफ केमिकल इक्वेशन, उनमें एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक रिएक्शन पढ़ासी, उनके अलावा केमिकल इक्वेशन एडिटिंग स्टेट सिंबल्स टू केमिकल इक्वेशन। सो फर्स्ट टॉपिक एक्सोथर्मिक and endothermic reactions। exothermic and endothermic reactions chain hai, so exothermic reaction first exothermic reaction chain एक्सो मीन्स है आउट, ठीक है, यानी कि अड़ो रिएक्शन जो हीट के या एनर्जी के बाहर, यानी कि रिएक्शन के दौरान हीट बाहर खारिज करे, उनके अस एक्सोथर्मिक रिएक्शन चाहता है। अस सिंपल उनके ये चई सकूँ सा एक्सोथर्मिक रिएक्शन जो है रिएक्शन विच गिव्स आउट हीट, रिएक्शन a reaction which gives out a reaction which gives out heat is called exothermic reaction। It's called exothermic reaction, simple, ठीक है। एड रिएक्शन जिसमें हीट बाहर निकले, ऐसा रिएक्शन जिसमें हीट जो है वो बाहर खारिज हो, रिएक्शन के दौरान जब दो केमिकल आपस में रिएक्शन कर रहे हैं तो उसमें से उस रिएक्शन के दौरान हीट उसमें से बाहर निकले, तो उसे हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। अब जैसे कि एग्जाम्पल दे रहा है, रिएक्शन जो है बिटवीन आयरन एंड सल्फर, आयरन और सल्फर के दरमियान जो रिएक्शन हो रहा है, इसमें भी इसका एग्जांपल है कि वो जब रिएक्शन होता है तो उसमें हीट जो होती है वो गिव्स आउट होती है, यानी कि बाहर खारिज होती है, निकलती है, ठीक है। और इसके अलावा इसमें कुछ रिएक्शन जो होते हैं वो एनर्जी भी जो होते हैं वो एक्सक्रिएट करते हैं, यानी कि हीट और कुछ जो होते हैं वो एनर्जी भी कुछ रिएक्शन जो हैं वो एनर्जी भी निकालते हैं। वो किस फॉर्म में? हम ऐसे कह सकते हैं सिंपल गिव्स आउट एनर्जी। अब वो इन द फॉर्म ऑफ लाइट की सूरत में भी और ब्राइट लाइट और लाइट की सूरत में भी और साउंड की सूरत में भी, क्योंकि हम पीछे पढ़ के आए कि दोनों लाइट और साउंड जो है वो एनर्जी का फॉर्म है, ठीक है, एनर्जी का एक फॉर्म है। तो इस रिएक्शन के दौरान एनर्जी मिलती है लाइट की फॉर्म में, एनर्जी भी उस जो यानी कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन जो होता है इसमें एनर्जी की सूरत में भी जो होती है वो बाहर
خارج ہوتی ہیں اور لائٹ کچھ لائٹ کے فارم میں بھی ہوتی ہے اور ساؤنڈ کے فارم میں بھی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, اب اس کا ایگزامپل جیسے کہ ہم میگنیشیم اور آکسیجن کے بارے میں پڑھ کے آئے تھے پیچھے, کہ جب میگنیشیم برن ہوتا ہے ایئر میں آکسیجن کے ساتھ جب ریئیکشن کرتا ہے تو وہ ایک برائٹ لائٹ شو کرتا ہے, برائٹ لائٹ جو ہے وہ اگڑندا ہے. اینڈ فائر ورک آلسو کین این ایگزامپل آف ایگزوتھرمک ریئیکشن, اور فائر ورک جو ہوتا ہے وہ بھی ایگزوتھرمک ریئیکشن کا ایگزامپل ہوتا ہے بھائی. ٹھیک ہے بھائی, ان کے علاوہ ایگزوتھرمک ریئیکشن جو ہے وہ اسانی زندگی میں اسینشل ہے, ہم اسے ایسے کہہ سکیں اٹ از اسینشل پارٹ آف آور لائف. کس میں؟ برننگ میں. برننگ کول, آئل, گیس, پیٹرول, پیٹرول ڈیزل. اب دیکھیں اس میں سے جو ہے تو وہ انرجی جو ہمیں ملتی ہے اس ریئیکشن کے دوران, ایگزوتھرمک ریئیکشن جو ہوتا ہے اس میں, جیسے ہمارے کول برن کرتے ہیں آئل یا گیس یا پیٹرول, اگر ہم کول برن کرتے ہیں تو ہم کس لیے؟ اپنے گھروں میں کک فوڈ کے لیے, ٹھیک ہے, کھانا بنانے کے لیے برن کرتے ہیں کول کو, تو اس میں سے اس میں سے انرجی باہر نکلتی ہے, ہیٹ انرجی, جس کی مدد سے ہم اپنی غذا کو جو ہے وہ تیار کرتے ہیں, فوڈ کو کک فوڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر آئل یا پیٹرول کو برن کرتے ہیں, اس میں سے جو انرجی ملتی ہے انجنس کو چلانے کے لیے, جیسے کہ وہیکلس ہیں, لاریز ہیں, یا فیکٹریز میں جو بڑی بڑی انجنس ہیں ان کو چلانے کے لیے. ٹھیک ہے, اور گیس بھی جو اور کول دونوں جو ہے وہ ہمیں کک فوڈ میں جو ہوتی ہے وہ ایگزوتھرمک ریئیکشن جو پروسیس ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب آتا ہے اینڈوتھرمک ریئیکشن. تو ایگزوتھرمک ریئیکشن جو تھا اس میں کیا ہوتا ہے کہ انرجی جو ہوتی ہے وہ ہیٹ انرجی ہوتی ہے وہ گیوز آؤٹ, یعنی کہ یہ ساری کیمیکل ریئیکشن کے دوران ہیٹ انرجی جو ہوتی ہے وہ خارج ہوتی ہے باہر, اور انرجی لائٹ کے فارم میں بھی انرجی خارج ہوتی ہے اور ساؤنڈ کی صورت میں بھی. اب اینڈوتھرمک ریئیکشن, اینڈوتھرمک ریئیکشن میں ہم اسے ایسے کہہ سکتے ہیں اے ریئیکشن وچ ٹیک ان اے ریئیکشن وچ ٹیک ان ہیٹ is called endothermic reaction. ایسا ریئیکشن جب ریئیکشن ہوتا ہے تو اس میں جب کسی ریئیکشن میں انرجی کی ضرورت ہوتی ہے جس میں انرجی لیتے ہیں وہ, تو اسے ہم اینڈوتھرمک ریئیکشن کہتے ہیں, یعنی کہ کوئی بھی کیمیکل ریئیکشن یا ایسا ریئیکشن جس میں انرجی کی ضرورت ہوتی ہے, یعنی کہ جب ہم اسے انرجی دیں گے تبھی وہ ریئیکشن کمپلیٹ ہوگا, تو اسے ہم اینڈوتھرمک ریئیکشن کہتے ہیں, یعنی کہ جو لے اندر جو ریئیکشن جے دوران جن کے انرجی ضرورت ہو جائے ان میں جو انرجی باہر خارج کرے ایگزوتھرمک میں, اینڈوتھرمک میں جو انرجی لے جو انرجی کے جن کے انرجی ضرورت ہو جائے, ٹھیک ہے, انرجی کا علاوہ سوا وہ ریئیکشن نہ تھیندو. تو ان میں ایگزامپل سان ڈیسے کون سا فوٹو سنتھسس آ फोटोसिंथेसिस उन अलावा जो फॉर एग्जाम्पल फ्राई एंड एग जो बुक में भी एग्जाम्पल आया था में
तो एंडोथर्मिक रिएक्शन जो होता है ऐसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी की ज़रूरत हो, जो एनर्जी टेक इन करे यानी कि जो एनर्जी लें उसे हम एंडोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। उसका एग्जांपल फोटोसिंथेसिस और फ्राई एन एग। फोटोसिंथेसिस देखें कि प्लांट जो होते हैं उनके लीव्स जो होते हैं वो, जिसे हम फूड फैक्ट्री कहते हैं, फूड फैक्ट्री ऑफ प्लांट, ठीक है, लीव्स, तो वो क्या करते हैं, सन लाइट से जो होते हैं वो एनर्जी लेते हैं, ठीक है, उसकी मदद से जो होता है वो अपनी गिज़ा तैयार करते हैं। अगर फॉर एग्जांपल प्लांट जो होते हैं रूट से वाटर मिनरल्स लेते हैं, ठीक है, और स्टोमेटा की मदद से जो है कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, जब दोनों उनके सेल्स में आ जाते हैं तो अब वहाँ पर उनको चाहिए एनर्जी जो इसको ब्रेक डाउन, इसको इस रिएक्शन को मुकम्मल करना है, ठीक है, ताकि ग्लूकोज बन सके। तो जब लाइट एनर्जी आती है तो वो प्लांट जो लीव्स जो होते हैं वो अपनी, जिनको जब एनर्जी बाहर से मिलती है, इन होती है, तभी वो अपना रिएक्शन करते हैं और अपनी गिज़ा तैयार करते हैं। इसलिए ऐसे हम, यानी कि अब देखें यहाँ पे फोटोसिंथेसिस में एनर्जी टेक इन हो रही है, ठीक है, सन से जो आ रही है लीव्स में, यानी कि अंदर ले रहे हैं, तो इसलिए ऐसे हम फोटोसिंथेसिस जो है वो भी एंडोथर्मिक रिएक्शन है। और फ्राई एन एग जैसे कि देखें हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन पीछे पड़ के आए कि कोल और गैस हम घरों में जलाते हैं कुक फूड करने के लिए, यानी कि गिज़ा बनाने के लिए, ठीक है, तो वो जो कोल बर्न हो रहा है या गैस बर्न हो रही है तो वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। अब उसके ऊपर जो हम कोई चीज़ रख रहे हैं पकाने के लिए, जेका शइ असां पचाइण लाइ रखूं था पिया, उनखे जॾहिं एनर्जी उहो छा थो करे, उहो वठे थो पियो, ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल आनो असां फ्राई था कयूं, एग फ्राई था कयूं, त उहो छा थो करे, एनर्जी वठे थो पियो, ठीकु आहे, ॿाहिरियां एनर्जी पाण अंदरि वठे थो पियो, त इन करे असां हिनखे एंडोथर्मिक रिएक्शन, जेका बि असां फूड पचायूं था पिया कयूं था, त उहो असांजो एंडोथर्मिक जेको एनर्जी वठे थो जंहिं वक़्तु उहो उन वक़्तु एंडोथर्मिक रिएक्शन। फॉर एग्ज़ाम्पल असां ईअं चई सघूं था त जीअं वाटर बॉयल कंदा आहियूं, पहिरियां वाटर रखंदा आहियूं नॉर्मल हूंदो आहे, त उहो एनर्जी वठंदो आहे, टेक इन कंदो आहे, त उहो थी वियो एंडोथर्मिक। ऐं जंहिं महिल उहो सॼो मुकमल तौर ते हीटअप थी ईंदो आहे त उहो वरी एनर्जी ॿाहिरि ख़र्च कंदो आहे वाटर वेपर्स में, ठीकु आहे, उते उहो उन वक़्तु पोइ उन कंडीशन में उहो एक्सोथर्मिक रिएक्शन थी वेंदो। क्लियर बाबा, सेकेंड टॉपिक असां चवंदो आहे हाणे हे एक्सोथर्मिक ऐं एंडोथर्मिक, नाओ केमिकल इक्वेशन नंबर टू। केमिकल इक्वेशंस, केमिकल इक्वेशन क्या है, केमिकल इक्वेशन इज द शॉर्ट वे टू डिस्क्राइब अ रिएक्शन इज कॉल्ड केमिकल इक्वेशन। द शॉर्ट वे टू डिस्क्राइब the short way to describe a reaction is called केमिकल इक्वेशन, ठीक है बेटा, यानी कि केमिकल इक्वेशन जो है वो क्या है, किसी भी रिएक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए शॉर्ट वे, कंहिं भी रिएक्शन के डिस्क्राइब करण लाइ हिकु शॉर्ट वे आहे, उनखे जेको शॉर्ट वे आहे उनखे असां केमिकल इक्वेशन चवंदा आहियूं। हुनमें एग्ज़ाम्पल असां वठूं त फॉर एग्ज़ाम्पल जीअं चए थो when a hydrogen and oxygen react together water is formed, when a carbon is heated in the presence of oxygen carbon dioxide gas is formed। For example on show sa hit rese the first me sa ke ta c show kare cha ke baba carbon, theek hai, ne ka po
और शोक छा के तो करें। ऑक्सीजन हाने वन एटम ऑफ कार्बन एंड टू एटम ऑफ ऑक्सीजन। हाँ इतने घो कार्बन जो एक एटम आ वन कार्बन एटम एंड टू ऑक्सीजन एटम। ठीक है वो हाँ इनके तो क्या लिखासी जो इनके वन मॉलिक्यूल ऑफ जैसे पा में कार्बन कार्बन और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स रिएक्शन क्या पा में एक कार्बन जो आइटम ब ऑक्सीजन आइटम तो ये छा था वा? सी सॉरी वन मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन कार्बन ऑक्सीजन। वन मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड वन मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ऐसा हाँ इतने हे जो है वो शॉर्ट जो है शॉर्ट वे है वो अस लिखी कार्बन वन आइटम ऑफ कार्बन टू आइटम्स ऑफ ऑक्सीजन उनके रिएक्शन कह वन मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड तक सिर्फ लेटर्स में लिखूँ तो वो छो कर छो उन कार्बन डाइऑक्साइड के कार्बन कार्बन प्लस ऑक्सीजन जो पा में रिएक्शन कर कार्बन डाइऑक्साइड जो एक मॉलिक्यूल चाहता पे उनके सिंपल क्या लिखी सकूँ इनके जो मन अस शुरुआत मन लेंदी जो है उनमें क्यों सिंपल से लिखी सकूँ सी प्लस ओ टू कार्बन के घना अनुभव एक आइटम सिंपल सिंपल सी जो है माना जो हों शो कइटम के। ठीक है भले असने एक लिखोस या न लिखोस हे जैसे है यानी कि पान के शो कर दिने एक आइटम। ठीक है आई ऑक्सीजन ब मॉलिक्यूल आन तो असने ओ सिंगल लिखी कर टू लिखो यानी कि ऑक्सीजन जहाँ बइटम। ठीक है एक आइटम कार्बन जो बइटम ऑक्सीजन जहाँ ये पा में रिएक्शन कंदा तो छाव कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर हुआ? ठीक है यानी कि केमिकल इक्वेशन है शॉर्ट वे हे जो है फर्स्ट जो वे है लहंदी जैमें असें ऐसे तो कार्बन वरी ब ऑक्सीजन जहाँ हाँ इतने माना अस को जी मिसाल बो वो हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन एग्जाम्पल वो तो हाइड्रोजन जहाँ ब मॉलिक्यूल्स खूँ यानी कि एच एच। ठीक है हे एक एच जो आइटम बो एच आइटम ब आइटम पा मिली कर पढ़ाया तो मॉलिक्यूल चाहता यानी कि हे एक मॉलिक्यूल थो हाइड्रोजन जो अड़ी तरह से हे बो हाइड्रोजन जो मॉलिक्यूल हाँ छा थी टू हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स। ठीक है वो अड़ी तरह से वरी हाँ ऑक्सीजन जहाँ वन मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन ब आइटम ऑक्सीजन पा मिले तो मॉलिक्यूल ठो वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल। ठीक है हाँ छा टू मॉलिक्यूल ऑफ वाटर यानी कि फर्स्ट एच ओ एच हे वन मॉलिक्यूल थो टू एच टू ओ। ठीक है हाँ हे बो मॉलिक्यूल हाँ ये छा थी टू मॉलिक्यूल्स टू मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर वाटर हाँ ऐसो इतने
हे यानी कि कड़ो डिफिकल्ट लेंदी भी है तो अस चाहते ब मालिक्यूल खूँ था हाइड्रोजन जहा हे अस लिखियोसी एच एच मालिक्यूल वन एच एच टू सेकेंड मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन यानी कि टू मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन वरी एक मालिक्यूल खा ऑक्सीजन जो वरी उनके जैसे अस पा रिएक्शन कह पा ब मालिक्यूल धार धार अलग अलग लिखा पर अस इन सिंपल के लिखी सूँ केमिकल इक्वेशन में ब मालिक्यूल हाइड्रोजन जहा टू मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन ठीक है एच टू हाँ ये जो आइटम शो कर दो ठीक है ये मालिक्यूल शो तो कर ऐसो एच एक मालिक्यूल में एच जे में हाइड्रोजन जे में बन आइटम हूँ अस ये लिखूँ से तो एक मालिक्यूल थो ठीक है छो जो सिंगल में ऐसो बच आन ब हाइड्रोजन आइटम आन एच टू सिंगल मालिक्यूल जो अस अगर टू दिनासी तो अस शो कह टू मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन टू मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन इन के अलावा वो प्लस वन मालिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीजन जहाँ घो मालिक्यूल उन में आइटम घना टू एच ओ टू यानी कि एक मालिक्यूल छो ऑक्सीजन जो ब मालिक्यूल थे हाइड्रोजन जहा एक मालिक्यूल थो ऑक्सीजन हाँ इनके अस जैसे रिएक्शन कह पा में तो अस इनके लिख सकता टू मालिक्यूल ऑफ वाटर टू मालिक्यूल ऑफ वाटर ऐसो हे मालिक्यूल सिंपल जो थो सिंगल एच टू ओ वाटर जो फॉर्मूलो ठीक है वो हाँ यो एक थो जैसे अस टू जो तो मान तो शो कर दो ब मालिक्यूल ऑफ वाटर टू मालिक्यूल ऑफ वाटर क्लियर हुआ एक दफो बी रिपीट तो क्या ऐसो हुआ केमिकल इक्वेशन जो है वो छाए शॉर्ट वे या कें भी रिएक्शन के डिस्क्राइब करने ला शॉर्ट एक रस्तो है ठीक है फॉर एग्जाम्पल जी कहीं अस कें मालिक कें रिएक्शन से शो क्यों लेंदी वे में मतलब शुरू स्टार्टिंग में कार्बन एक आइटम ब ऑक्सीजन आइटम उनके धार धार लिखूँ ब आइटम ऑक्सीजन जहाँ ओ ब दफा लिखूँ सा ठीक है वरी उन्हें मालिक्यूल ठाण ला ओ सी ओ यानी कि ऑक्सीजन कार्बन ऑक्सीजन अड़ी तरह लिखा जो लेंदी है अड़ी तरह से एच में भी ऐसो अच्छा पे इनके ऐसा हाँ अस शॉर्ट में लिखूँ से तो सी शो कर दो एक कार्बन आइटम के ओ टू शो कर दो ऑक्सीजन के एक मालिक्यूल के ठीक है वो तो जैसे पान में रिएक्शन कह तो चाहन वन मालिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो एक मालिक्यूल ठाईंदा पा अड़ी तरह वो जैसे अस चूँ हाइड्रोजन जहा वाटर जो जो मालिक्यूल है वो ब मालिक्यूल वाटर जहाँ तो उनके साथ कें शो कर पैं लेंदी वे में जो है वो एच एच अलग लिखा मालिक्यूल एक मालिक्यूल हाइड्रोजन जो वरी मालिक्यूल हाइड्रोजन बो लिखो तो वरी एच एच यानी कि बटम हाइड्रोजन जहाँ हुजन तदें माना मालिक्यूल ठाँ अड़ी तरह से वरी ऑक्सीजन मालिक्यूल ठाण उत ओ ब दफा लिखो ठीक है वो उन जैसे वो रिएक्शन कह तो रिएक्शन का पूछा तो चाहे एक ब मालिक्यूल हाइड्रोजन क्या चाहन एक मालिक्यूल अलग लिखा पा एच ओ एच ठीक है वरी बो मालिक्यूल हाइड्रो वाटर जो एच ओ एच जो डिफिकल्ट दुख ठीक है इनके सिंपल कर इतने घना ब मालिक्यूल एक मालिक्यूल हे थो ठीक है एक मालिक्यूल हे थो हाइड्रोजन जो एच टू टू एच टू यानी कि ब मालिक्यूल हाइड्रोजन जहा ठीक है वो आई प्लस वन मालिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन एक मालिक्यूल ऑक्सीजन जो इतने तुम थोड़ो जैसे दुखियाई थे तो इतने समझोस जहाँ हे मालिक्यूल कटे छाया एच जो हाइड्रोजन जो तो इतने हे कटे छा तो घो एक मालिक्यूल हाइड्रोजन जो ठीक है पर इतने अस ब मालिक्यूल ना छो जो अस मालिक्यूल पढ़ा तो मालिक्यूल कें ठा वह ब या बिन का आइटम मिली कर पा में मालिक्यूल ठाईन टू आर मोर देन टू मालिक्यूल्स आइटम्स जॉइन टुगेदर मेक अ मालिक्यूल तो इसी तरह यहाँ पे दो मालिक्यूल्स हैं एक मालिक्यूल दो आइटम हाइड्रोजन के मिलके एक मालिक्यूल बना रहे हैं और दूसरा मालिक्यूल जो हाइड्रोजन है वो उसमें भी दो आइटम आपस में मिलके दूसरा मालिक्यूल बना रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पे दो इसके सामने लिखते हैं टू हाइड्रोजन के मालिक्यूल्स और वन मालिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन जब आपस में रिएक्शन करते तो यहाँ पर हमने टू आगे दे दिया तो ये हो गया टू मालिक्यूल ऑफ वाटर टू मालिक्यूल ऑफ वाटर ब मालिक्यूल थी वाटर जहा ठीक है हाँ ऐसो
इक्वेशन भी बैलेंसड आ। हाइड्रोजन जहाँ घना आइटम फॉर एग्जाम्पल ऐसा नंबर क्यों 2 + 2 = 4 हेरे ऐसा 4 आन 1 2 3 4 4 आन ठीक है। उन्हें का 2 आइटम ऑफ ऑक्सीजन इतने भी 2 आन ठीक है। जैसे रिएक्शन करता उन्हें का 2 + 2 = 4 हाइड्रोजन आइटम्स सागवी 4 हाइड्रोजन आइटम हेडे वन प्रोडक्ट में सॉरी रिएक्टेंट में तो प्रोडक्ट में भी आन आई हिते हने ओ जा भी जगह हे टू आन ये भी हने की शो करना ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के आइटम के ठीक है। वो यानी कि ये जो टू हैं वो भी इसी ऑक्सीजन को भी शो करेंगे और इस हाइड्रोजन को भी शो करेंगे ठीक है। तो सेम इक्वेशन इक्वेशन जो बैलेंसिंग भी हो जाती है यहाँ पर 4 मॉलिक्यूल 4 एटम ऑफ हाइड्रोजन एंड 2 एटम ऑफ ऑक्सीजन जहाँ पे भी 4 हाइड्रोजन ऑफ हाइड्रोजन एटम्स और 2 ऑक्सीजन एटम्स इक्वेशन भी जो है वो बैलेंस्ड है। क्लियर वो हाँ इन में केमिकल इक्वेशन में हमेशा छा थींदो आहे हिकु हूंदो आहे रिएक्टेंट्स ऐं ॿिया हूंदा आहिनि प्रोडक्ट्स। रिएक्टेंट जेके हूंदा आहिनि उहे असां जेके एरो हूंदो आहे विच में उन एरो जे लेफ्ट हैंड ॾांहुं लिखंदा आहियूं ऐं प्रोडक्ट जेके हूंदा असां राइट हैंड ॾांहुं लिखंदा आहियूं। हाणे ॾिसो हिते यानी कि रिएक्टेंट छा आहिनि बाबा जेके पाण में रिएक्ट कनि टू जब जो दो मॉलिक्यूल आपस में रिएक्ट करें उनको हम रिएक्टेंट कहते हैं ठीक है। और प्रोडक्ट उन रिएक्टेंट की वजह से रिएक्शन की वजह से जो उनमें से एक न्यू चीज़ बन रही है न्यू केमिकल बन रहा है उसे हम प्रोडक्ट कहते हैं। तो यहाँ पे देखें कि जब कार्बन और ऑक्सीजन ये दोनों क्या हो गए ये दोनों हो गए क्या रिएक्टेंट। रिएक्टेंट और जब इन दोनों ने आपस में रिएक्टेंट ने आपस में रिएक्शन किया तो आपस में तो यहाँ पे इनकी प्रोडक्ट बनी कौन सी कार्बन डाइऑक्साइड ये हो गई प्रोडक्ट। अब यहाँ पे देखें कि जहाँ से अल्फ़ाबेट शुरू करते हैं ए बी सी ठीक है वहाँ से उस तरफ से यानी कि लेफ्ट साइड से जो होते हैं वो क्या होते हैं लेफ्ट साइड से रिएक्टेंट होते हैं और राइट साइड से प्रोडक्ट होती है। क्लियर। इसी तरह यहाँ पे भी देखें ये जो आपस में मॉलिक्यूल हैं ये दोनों क्या हैं रिएक्टेंट हैं और ये जो होगी इन दोनों के दरमियान जब रिएक्शन हुआ आपस में तो उनमें उनसे जो एक न्यू केमिकल बन रहा है वो हो गई हमारी क्या प्रोडक्ट। वो अच्छा थी वो असांजी प्रोडक्ट हे ॾिसो रिएक्टेंट जेके आहिनि उहे ॿई लेफ्ट साइड आहिनि हे जेका आहे उहा प्रोडक्ट जेका आहे उहा राइट साइड आहे। असांजे केमिकल इक्वेशन में लॉ हूंदो आहे उसूल हूंदो आहे त रिएक्टेंट जेके हूंदा आहिनि उहे हमेशह लेफ्ट साइड हूंदा आहिनि हे ॿई ॾिसो हिते एरो आहे एरो जे लेफ्ट साइड आहे हे ॿई पाण में रिएक्शन कंदा त हे ॿई जेके आहिनि पाण में ये दोनों जो है आपस में ये लेफ्ट साइड्स हैं और प्रोडक्ट जो है वो एरो के राइट साइड होती है ठीक है। यहाँ पे प्रोडक्ट और इसमें भी जो शॉर्ट इक्वेशन जो है उसमें भी इसी तरह हम केमिकल इक्वेशन इस तरह लिखते हैं जो रिएक्टेंट होते हैं वो लेफ्ट साइड से और जो प्रोडक्ट होती है जब जो उनसे बनी हुई होती है वो हम राइट साइड से लिखते हैं लेफ्ट साइड रिएक्टेंट एंड राइट साइड प्रोडक्ट। क्लियर वो अच्छा इसमें एक और बात अगर अगर कोई केमिकल इक्वेशन हीट लेती है यानी हीट इन करती है जिसमें हीट की ज़रूरत होती है तो वहाँ पे हीट जो होती है हम उसे एरो के ऊपर लिखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि हम लास्ट जो हमारे प्रोसेस था सॉरी डिकम्पोजिशन में केमिकल टाइप्स में उसमें कैल्शियम कार्बोनेट जब उसकी ब्रेकडाउन हो रही थी कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में कैल्शियम कार्बोनेट जब इसकी ब्रेकडाउन होती है डिकम्पोजिंग होती है किसमें कैल्शियम और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड में तो यहाँ पे हीट की ज़रूरत होती है इसे ब्रेकडाउन करने के लिए डिकम्पोज करने के लिए तो यहाँ पे हीट जो होती है हम एरो के ऊपर लिखते हैं। यानी कि केमिकल इक्वेशन में कैम रिएक्शन में
जेकर हीट की जरूरत होंगी है तो वो वरी हीट जो होंगी अस एरो के मथा शो कथा हेटा शो कह यानी कि इन रिएक्शन में हीट की जरूरत पे थी जो पा में कंप्लीट थे या उनके ब्रेक डाउन करण के लिए क्लियर हुआ लास्ट जगह है एडिटिंग स्टेट्स सैंपल नंबर 3 samples to a chemical equation. chemical equation में जो भी samples होते हैं उनकी state लिखना for example जैसे कि carbon dioxide की हमने लिखी तो carbon प्लस ऑक्सीजन ठीक है क्या बन रही थी कार्बन डाइऑक्साइड अब इनको स्टेट दें कि कार्बन क्या है कार्बन सॉलिड जो चीज़ सॉलिड होगी मैटर की जो हम तीन प्रॉपर्टीज पढ़ के हैं सॉलिड लिक्विड एंड गैस जो भी एलिमेंट अगर कोई सॉलिड होगा तो उसके लिए हम एस सिंगल एस जो होगी वो देंगे लिक्विड होगा तो उसके लिए एल देंगे ठीक है गैस गैस होगा तो उसके लिए जी तो यहाँ पे देखें कार्बन क्या है ये सॉलिड है तो इसके सामने हम लिखते हैं ये सॉलिड एस छोटी ठीक है और ऑक्सीजन क्या है गैस है तो इसके आगे जी छोटी देंगे यानी कि एक शो करेगा ये जो स्टेट उसकी शो करेगा सिंबल्स की कि भाई कार्बन जो है वो सॉलिड है और ऑक्सीजन जो है वो गैस है और जो अब यहाँ पे प्रोडक्ट बन रही है वो क्या बन रही है वो भी गैस बने कार्बन डाइऑक्साइड क्या बनती है गैस क्लियर हुआ इसी तरह हर केमिकल इक्वेशन में जो है वो फॉर एग्जांपल वाटर पे आते हैं नंबर 2 2 हाइड्रोजन मॉलिक्यूल 1 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ठीक है अब ये हाइड्रोजन क्या है हाइड्रोजन गैस है तो यहाँ पे हम जी स्मॉल ऑक्सीजन क्या है ऑक्सीजन गैस है ये इसको भी हम शो करेंगे कि ऑक्सीजन गैस है रिएक्शन के बाद प्रोडक्ट में क्या हो जाते हैं 2 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर ये क्या हो गया ये हो गया लिक्विड इसे हम एल से शो करेंगे क्या हो गया ये लिक्विड क्लियर हुआ यानी कि जेके भी सैंपल्स हैं कि जिन भी एलिमेंट जा उन्हें जी असांगे स्टेट शो करनी आए तो कार्बन जो का वो सॉलिड आ लिक्विड आ गैस आई मैटर की कैरी स्टेट आए ऑक्सीजन जो है वह गैस आ सॉलिड आ लिक्विड अच्छा है उनके जो अगर कार्बन सॉलिड आ उनके सिंग छोटी एस जो है वो लगाते हैं यानी कि नंबी एस ब्रेकेट में कार्बन के शो कर सॉलिड आ ऑक्सीजन के गैस आ तो जी सिंबल लिखासी जो शो करी ऑक्सीजन के गैस है उन प्रोडक्ट में जी ठे थी वह अच्छा है जन गैस आ कार्बन डाइऑक्साइड तो वह गैस अगर लिखासी सिंबल लिखासी उनके अलावा जन वाटर में अचूँ तो हाइड्रोजन चाहे वह गैस जी डीसीस ऑक्सीजन चाहे वह भी गैस आ जी सिंबल ब्रेकेट में और जो उनकी प्रोडक्ट बन रही है इन दोनों गैसों के आपस में जब रिएक्शन होता है उनकी जो प्रोडक्ट बन रही है वो क्या है वो होती है वो है लिक्विड 2H2O यानी कि वाटर के दो मॉलिक्यूल वो क्या बन रहा है लिक्विड तो हम एल इस्तेमाल दे रहे हैं क्लियर इसी तरह अगर हम कैल्शियम क्लोरीन कैल्शियम क्लोराइड को देखें तो कैल्शियम क्या है नंबर 3 कैल्शियम प्लस क्लोरीन ठीक है अब कैल्शियम जो है वो सॉलिड है
और क्लोरीन जो है वो गैस, सिंग एसमाल और क्लोरीन जो है वो है क्या है, गैस। ठीक है, अब ये जब आपस में रिएक्शन करते हैं तो जो प्रोडक्ट इनकी बन रही है कैल्शियम क्लोराइड, वो क्या होती है, कैल्शियम क्लोराइड। अब ये हो गई क्या, सॉलिड, ये क्या बन गई, सॉलिड। क्लियर बाबा, यानी कि एडिटिंग स्टेट सैम्पल टू द केमिकल इक्वेशन, केमिकल इक्वेशन में जो सैम्पल है उनकी स्टेट को एडिट करना, यानी कि उनके स्टेट को शो करना कि भाई कौन से जो रिएक्टेंट है वो क्या है और उनकी प्रोडक्ट होती है वो क्या बनती है, मेटल की कौन सी स्टेट में होती है, तब्दील होती है। फॉर एग्जांपल जैसे कि थर्ड नंबर में आए तो यहाँ आप देखा कि कैल्शियम जो है सॉलिड है, क्लोरीन जो है वो गैस है। इन दोनों ने जब आपस में रिएक्शन किया, एम्बिनिजन ने पानी में रिएक्शन किया तो जो अपनी प्रोडक्ट है कैल्शियम क्लोराइड, ठीक, क्लोराइड वो अच्छा है, हुआ वह सॉलिड है। आई हाइड्रोजन ऑक्सीजन गैस है, उनकी जगह प्रोडक्ट है हुआ वाटर यानी कि लिक्विड। अड़ी तरह से कार्बन सॉलिड ऑक्सीजन गैस जैसे पान में रिएक्शन कहें तो उनठाई कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वह उनकी प्रोडक्ट छाठाई गैस। ठीक है, वह क्लियर जिम, इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में हम ये टॉपिक समझना सी, इसलिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।